गोवन वार्ता लाईव्हच्या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा. ॲट गोवा मेडिकल कॉलेज दॅट विल सप्लाय डायरेक्ट ऑक्सिजन टू दी कोविड पेशंट ॲट दी न्यू मॅनफोल्ड अँड विथ दी कमिशनिंग ऑफ दिस सप्लाईंग ऑक्सिजन टू ट्रॉलीज should become just a redundancy mission. Just a backup, hopefully never to be used. Total 16. And a lot of effort private. Putting this tank private mission on. And I'm grateful to Honorable PM and Honorable SM for their continuous support to help us get this tank, which is originally a nitrogenous tank, shifted from, I must thank Mr. Venus Oxy, private industrial enterprise at Bicholim. They have been extremely cooperative throughout. The supply of oxygen in this tank will be directly through the manufacturer. There is no intermediary involved. The manufacturer happens to be Messrs. Praxair. Tank belongs to them. They have installed and they have commissioned, and we should see now a continuous regular supply of LMO to this tank as it is done in all major hospitals anyway. So now I would request Dr. Bandekar, he can take over and brief on some technical and medical aspects. Good evening, Honorable PM, Honorable IPM, respected Deputy Health, my colleague, Dr. Jaydeep Desa. We have found that things are now getting, even on the mortality, we are much better as going down. Today it is, the number is 58. We are also starting prophylaxis with a simple concept that since the infectivity is high, everybody will get prophylaxis with ivermectin. Even though there are issues on discussions on that, it is one of the best medicines studied by some of the top scientists in US. And there are published papers that ivermectin can prevent severe kind of lung disease. So government of Goa has already decided to make a policy decision to start ivermectin to the patients. Because you see, the effectivity rate once upon a time was 60%, so it means every alternate patient could be a infected or a carrier of virus. So in that respect, it will protect his lungs and give him a better course of life. The next important thing was decided yesterday in a meeting of experts that the protocol followed by the state of Karnataka, where they have found that this double mutant virus, which is seen in the second wave, has got the problem of anybody who gets infected with this double mutant, their oxygen consumption is found to be very high. And this is medicine called as baricitinib. Baricitinib is immunomodulator, which was used for rheumatoid arthritis in immunological condition. So this baricitinib is 4 milligrams, and it is to be given from 5th day of the symptoms. It works fantastic in reducing the cytokine storm, and the lungs are protected. So these protocols will be adopted soon now. We have already decided to start for the patient. Oxygen requirement will also be less, and the lungs will be protected and they will recover fully. So this is one of the recent developments that was done as we are studying about this pandemic. And you know that this virus which has come is a mutant virus and different from the first wave. So as of now, this is what I wanted to share with you all. If you have any questions, I'll be happy to answer afterwards.
Honorable Chief Minister Dr. Pravan Sawantji and our Secretary of Health Ravi Dhawan, Dean Dr. Bandekar, Director of Services Dr. Lisa. सांगपाचं म्हणजे इथल्याच की खूपशे गोष्टी आणि खूपशे तरेतरेचे सिच्युएशन आमकां फेस करचे पडले. आयज मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आमकां गोवा मेडिकल कॉलेजाक 20,000 लिटर कॅपॅसिटीचो आमकां टाकी आमी गावल्या. मुख्यमंत्री स्वता म्हाका फोन करून त्यांनी मेहनत ज्यांच्या मेहनता खातीर आमकां आयज टाकी आमकां गावली आणि कमिशन बी जाले टाकी. आता कमिशन आमी जेन्ना शब्द वापरताय आयज इंडिया टुडे हांवें सांगल्यार की कितेंय मिस रिप्रेझेंट करपाची गरज ना. कारण आमी जे कितें करता मुख्यमंत्रीचे मार्गदर्शन सकयल आयज हे टँकच्या माध्यमांतल्यान डायरेक्ट मॅनिफोल्ड ऑक्सिजन वयतले आणि डायरेक्ट आता सेक्रेटरीन सांगले प्रमाणे त्याचा भरपूर फायदो जातो. प्रेशर बी बरो पैकी आमकां येतले. त्यो सगळ्यो गोष्टी आमी केन्ना जे अनुभव घेवंक ना त्या रितीचो अनुभवांतल्यान आमकां घेवचे पडले. तरेतरेच्यो गोष्टी घडटात आणि त्याच बरोबर हांव एक सांगूक सोदता तुमकां की आनीक मुख्यमंत्रीच्या मनान आसा की आनी एक टाकी दुसऱ्या मॅनिफोल्डाक लावपाचे त्यांचे प्रयत्न आसतले. फुडले 8-10 दिसां भितर एक 6,000 टाकी आमी थंय इन्स्टॉल करपाचे मुख्यमंत्री ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्ले आसा. आयज तुम्ही पळयल्यार की आयसोलेशन किट पासून आयसोलेशन किट प्रत्येक घरोघरी दिवपाचे काम सरकारान केल्यात. हे सरकार जे आहा जे मुख्यमंत्री नेतृत्व करता हेच्या माध्यमातून आयसोलेशन किट प्रत्येक घरोघरी पावपाचं काम आम्ही केलं. असं एक पहिले राज्य देशात आमचेच राज्य आशिले. आणि आयज प्रोफिलॅक्सिस ट्रीटमेंट एक्सपर्ट्सांक विचारून फक्त गोयचे न्हू भायले एक्सपर्ट्सांक विचारून आम्ही तो प्रोफिलॅक्सिस ट्रीटमेंट आम्ही चालू केल्लो आसा. कारण इन्फेक्टिव्हिटी रेट चड असल्या कारणान जे आता देवपाक लागल्या. पण आम्ही प्रिकॉशन घेऊ जाय कित्याक ह्या तरेचो पॅन्डेमिक हे फुडे कसं अनफोल्ड जातलं आम्ही काहीच सांगू शकना. आणि काल डॉक्टर बांदेकर हांवें मुख्यमंत्री बी सांगले की मुख्यमंत्री कडे चर्चा सकाळची आणि सांजची आमची चर्चा जाताच की कितें कितें चल्लां आणि कशें कितें फुडें वचूंक जाय. आणि डॉक्टर बांदेकराक डॉक्टर अनुप अमरनाथ म्हणून जो स्टेट काउन्सिलर जो टास्क फोर्स हेड आहा बेंगलोर त्यांचे माध्यमातल्यान आमचे डॉक्टर्स बसून गोवा मेडिकल कॉलेज आम्ही जो फोकस ट्रीटमेंट जो देऊक जाय लोकांचे जीवन कसे आम्ही वाचूंक जाय आणि आम्ही हे कोविड प्रोटोकॉल आणि आमचे स्ट्रिंजंट ज्या तरेन आम्ही लोकांचे जीवन वाचू शकता जे इवन 21 सिटीचे वयर जे गेल्ले आसात त्यांना कसे परत रिवाईव्ह करू शकता हेजेर आमचे काम चालू असा. हांव एकूच सांगू सोदता तुमकां की आताच खंयचे तरी चॅनल साहेब म्हणताले की कसलेय गोष्टीक नवे नवे तरेचे विचार असतात. खंयचीय गोष्ट जर चालू केली 10 रिपोर्ट्स इंटरनॅशनल जातात. डॉक्टर बांदेकरान सांगले की प्रोफिलॅक्सिस ट्रीटमेंटा खातीर वॉशिंग्टन थेरपेटिकल जर्नल आणि इतर काही जर्नल 10 तरेचे रिसर्च रिपोर्ट पॉझिटिव्ह असतात. कदाचित 2 वेगळ्या तरेचे त्यांचे विचार असतात. पण आमकां जे लोकांच्या जीवना खातीर आमकां जे काही करूंक जाय ते मुख्यमंत्रीचे आमकां पूर्णपणे सहकार्य प्रत्येक गोष्टी गावल्ले आसा. आणि म्हाका खात्री आहा की हो जो मॉर्टेलिटी रेट आहा आम्ही ते कंट्रोलान हाडूं शकतले. केन्ना केन्ना अग्रेसिव्ह स्टेप्स घेवचे पडटात आणि अग्रेसिव्ह स्टेप घेवपाक त्यांनी केन्ना ना म्हणून सांगूंक ना आमकां की करू नाका. आणि हे सगळे गोष्टी करपाक आमकां मुख्यमंत्रीचे सहकार्य लाभलेले असा. मुख्यमंत्रीचे सहकार्य लाभलेले असल्या कारणान म्हाका खात्री आहा की पूर्ण टीम आणि पूर्ण मेडिकल फ्रेटर्निटी जे आमचे बरोबर काम करतात आणि आमचो स्टाफ हे आम्ही कोविड पॅन्डेमिकाक आम्ही टक्कर दितले. मॉर्टेलिटी आम्ही सगळे हाडटलेच. आणि म्हाका खात्री आहा की जे कितें विषय आहा नवे नवे जे इनोव्हेशन आहा त्यो इनोव्हेशनचो वापर करून भायरचे एक्सपर्ट कडे चर्चा करून आमी आमच्या लोकांचे जीवन वाचोवपाचो हे सरकारचे ध्येय आणि त्याच दिशेन आम्ही वयतले. थँक्यू. सबसे पहले आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे नेशनल मीडिया यहाँ पे है उन सभी का मैं गोवा में स्वागत करता हूँ. इसी के साथ में हमारे लोकल मीडिया पे यहाँ पे है मेरे सेक्रेटरी हेल्थ रवि ने आपको एक्सप्लेन कर दिया स्टार्ट कर दिया कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में ब्रीफ करते वक्त उसने बता दिया कि क्रायोजेनिक टैंक ऑफ द 20,000 किलो लीटर्स विच इज गिवन बाय द वीनस एथॉक्सी कंपनी विच इज फ्रॉम द पेट्रोलियम इंडस्ट्रियल स्टेट विद इन वी हैव शिफ्टेड विद इन 3 डेज 3 दिन के अंदर शिफ्ट करके आज चालू कर दिया है. इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे साथ में हमारे डीन है जिन्होंने ट्रीटमेंट और किस तरह से पेशेंट्स के बारे में सब कुछ बता दिया.
हमारे साथ में हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं, हमारे हेल्थ मिनिस्टर ने डिटेल में गोवा में किस तरह से ट्रीटमेंट चल रही है इसके बारे में आप सभी लोगों को ब्रीफ कर दिया है। ऑल्सो द डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेज डीसा डॉक्टर डीसा हमारे साथ में है, जो हमारे पूरे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेज के अंतर्गत आते हुए सभी प्राइमरी हेल्थ सेंटर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल उनमें जो सारी टेस्टिंग से लेकर ट्रीटमेंट चल रही है इसी के बारे में सब कुछ कंट्रोल वो खुद करते हैं। मैं आप लोगों को कुछ ब्रीफ करूंगा इस डिटेल में। जैसे क्रायोजेनिक टैंक, दिस इज द थर्ड टैंक स्टार्टेड इन द स्टेट ऑफ गोवा। पहले टैंक हमने साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में सबसे पहले स्टार्ट कर दिया, उसी ऑक्सीजन ये वो सब आर एट प्रेजेंट एडमिटेड और वहाँ पे भी आईसीयू और सब फैसिलिटीज हमारे पास अवेलेबल है। विच इज ऑल्सो द जीएमसी के कंसल्टेंट वहाँ जाके काम करते हैं विद द हेल्प ऑफ द डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेज एंड सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। एंड अच्छी तरह से एक क्रायोजेनिक टैंक विच इज ऑफ द 6000 किलोलीटर टैंक वो हमारी खुद की नया अस्पताल था उसके लिए हमने प्रोविजन पहले से किया था। द सेकेंड टैंक विच इज एन सुपर स्पेशलिटी वन ऑफ द स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटीज जो हमने प्रधानमंत्री केयर फंड्स के अंतर्गत से हमने जो कंस्ट्रक्शन करके कंप्लीट किया था, थोड़ा बहुत इनकम्प्लीट करने में बाकी बचा था, फिर भी कोविड के वास्ते इट्स विदाउट इनोग्रेशन वी हैव स्टार्टेड और एट प्रेजेंट मोर देन 350 पेशेंट्स वी हैव शिफ्टेड फ्रॉम द ओल्ड जीएमसी टू द न्यू सुपर स्पेशलिटी। और वहाँ पे इवन दो अलॉन्ग विद द आईसीयू अलॉन्ग विद द इवन दो HFNO2 हाई नेजल फ्लो ऑक्सीजन की फैसिलिटीज वहाँ पे अवेलेबल है और वहाँ पे जो टैंक अवेलेबल है वो 20 किलो लीटर की टैंक वहाँ पे हमारे पास अवेलेबल है। बात बची तीसरी विच इज द ओल्ड जीएमसी जो सबसे पहले यानी ओल्ड जीएमसी का ब्लॉक तो मुझे लगता है कि 2000 साल के पहले से बना हुआ था, वहाँ पे मैनिफोल्ड सिस्टम से चलता था। उसके बाद में जो एडिशनल ब्लॉक बना विच इज ऑल्सो अप्रोक्सीमेटली मुझे लगता है 2005-2007 के आसपास में बना था, वहाँ पे भी जो ओल्ड मैनिफोल्ड पे चलता था। आज हमें खुशी है कि वो मैनिफोल्ड सिस्टम से हमने क्रायोजेनिक टैंक जो हमें आ गई है आज से मुझे लगता है कि विच इज ऑक्सीजन विच इज हमने टैंक से सप्लाई करने के लिए स्टार्ट कर दी। स्टैंड बाय वहाँ पे जिस तरह से साउथ गोवा में स्टैंड बाय इन एमरजेंसी जब हमें लगे तब वहाँ पे ट्रॉली खड़ी रहेगी 24/7 वहाँ खड़ी रहेंगी इनकेस एमरजेंसी कभी भी कुछ भी हो सकता है। इसीलिए पूरे गोवा में दिस इज द फर्स्ट गवर्नमेंट लेवल पे पूरी तरह से यानी पीएचसी से लेवल तक हम पीएचसी टू जीएमसी तक सभी जगह पे एट प्रेजेंट डिफरेंट लेवल पे हम एडमिशंस कर रहे हैं, लोगों को ट्रीट कर रहे हैं अच्छी तरह से। आज का मुझे लगता है कि पॉजिटिविटी रेट हैव कम डाउन टू द 35% जो 51% से 35% तक आ चुका है। डेफिनेटली विद द एफर्ट्स ऑफ हमारे सभी मैंने मेडिकल पैरामेडिकल्स हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव सभी लोगों की तरफ से ये पॉजिटिविटी रेट डेफिनेटली कम आ जाएगा। आज मैं दूसरी अनाउंसमेंट करने जा रहा हूँ कि जितने सारे कोविड हॉस्पिटल विच इज अप्रॉक्सीमेटली 21 कोविड हॉस्पिटल प्राइवेट कोविड हॉस्पिटल एट प्रेजेंट रनिंग इन द स्टेट, इसकी हमने बार बार उनको कहा कि उन्होंने 50% बेड्स यानी कोविड के लिए देना चाहिए था, लेकिन बार बार कहने के बाद भी उन्होंने 50% बेड्स नहीं दिए। इसलिए हम मंडे से उनके पूरे बेड का कंट्रोल गवर्नमेंट ले रही है और डायरेक्टली गवर्नमेंट विल डू द एडमिशन इन देयर रिस्पेक्टिव हॉस्पिटल्स और उसके 100% पेमेंट्स जो उनको देना है। पहले हम DDSSY की तरफ से जिसके पास कार्ड रहता था उसकी 80% पेमेंट देते थे, लेकिन मंडे के कल हमारा नोटिफिकेशन आ जाएगा और 100% पेमेंट हम गवर्नमेंट उनको दे देंगे, लेकिन उनका पूरा एडमिशन का कंट्रोल गोवा के लोगों को और जिनके पास DDSSY कार्ड रहेगा उन सभी लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट इन नॉट ओनली इन द गवर्नमेंट बट प्राइवेट अस्पताल में भी यानी मंडे से सभी लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट मिल जाएगा। मुझे लगता है इस तरह से डेफिनेटली हमें कोविड मैनेजमेंट करने में गवर्नमेंट और इसका सिर्फ यानी एडमिशन का कंट्रोल हम ले रहे हैं, उसका मैनेजमेंट पूरे उसके ही स्टाफ के साथ वही लोग करेंगे, डॉक्टर स्टाफ एडमिनिस्ट्रेशन उन्हीं का वही लोग करने वाले हैं, हम नहीं करेंगे। सिर्फ वहाँ पे हमारा ऑफिसर्स बैठ के उनके एडमिशंस का कंट्रोल हम ले रहे हैं, यानी कि उन्होंने 100 जिसी के पास समझो अभी 100 बेड है तो डेफिनेटली उन लोगों ने 50 बेड शुल्क डेडिकेटेड टू द कोविड
इसलिए स्टेट में एक भी पेशेंट इस तरह से नहीं रहना चाहिए कि जिसके पास यानी वो एडमिशन चाहिए और उसको एडमिशन न मिले, इस तरह से नहीं रहेगा। क्योंकि एडमिशन जो हमारे जीएमसी में भी हमारी कैपेसिटी विच इज़ अप्रॉक्सीमेटली द 450 की कैपेसिटी थी, 450 टू 500 की कैपेसिटी थी, बट हमने 900 पेशेंट एडमिट किए थे। इसीलिए जो भी कुछ जो कोई जीएमसी में आता था उनको हम एडमिशन कभी ना नहीं कहते थे, क्योंकि हमें डेफिनेटली बीइंग द अपेक्स मेडिकल कॉलेज हमें एडमिशन देना ही पड़ता था, और हमें थोड़ा बहुत यानी टैंक फिल करने के लिए जीएमसी में सुपर स्पेशलिटी स्टार्ट करने के लिए, क्योंकि जब तक हमारी टैंक स्टार्ट नहीं हो जाती थी हम सुपर स्पेशलिटी में शिफ्ट नहीं कर सकते थे। इसलिए थोड़ा बहुत मुझे मालूम है हमारे लोगों को दिक्कत पहुंची, थोड़ा बहुत डिले इन ट्रीटमेंट सब कुछ जो हुआ, इसी के लिए यानी हम पूरी तरह से सरकार की तरफ से पूरी कोशिश है अच्छी से अच्छी ट्रीटमेंट और सभी लोगों की जान बचाने के लिए हमारी पूरी हमारी मेडिकल टीम की पूरी कोशिश रहेगी कि किसी के इसी के वास्ते जान न चली जाए, इसलिए हमारी कोशिश रहेगी। और डेफिनेटली सरकार की तरफ से मैं कहता हूँ कि गोवा के हर एक लोगों को इधर प्राइवेट नहीं तो गवर्नमेंट में बेड देने के लिए हमारी सरकार पूरी तरह से प्रयत्न करेगी। हाँ, मैं जस्ट वैक्सीनेशन के बारे में बता देता हूँ। हमने 45 के ऊपर का वैक्सीनेशन जो है हमारे चलता आ रहा है, इट इज अप्रोक्सीमेटली हमने 45 ऊपर का वैक्सीनेशन अभी डोज अपने पास अप्रोक्सीमेटली 2 लाख ऑफ द वैक्सीनेशन ऑफ द रिमेन और तभी तो ओके पार्शियली वैक्सीनेटेड 2,29,291, फुल्ली वैक्सीनेटेड 93,338, ओके एंड टोटल डोज एडमिनिस्ट्रेटर एज ऑन इज 4,15,967। आज से हमने यानी 18 अबाव के लिए वैक्सीनेशन जो है वो स्टार्ट कर दिया है। विच इज 3589 पहले दिन ही हमने 3589 लोगों को, विच इज फ्रॉम द 35 वैक्सीनेशन सेंटर, 35 वैक्सीनेशन सेंटर पे हर एक सेंटर पे मैक्सिमम 110 वैक्सीनेशन देना था। मीन्स आई थिंक इट इज एन ऑलमोस्ट 98% 110 लोगों को वैक्सीनेशन देना था, विच इज द 35,089 वैक्सीनेटेड डन। बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स द 18 एंड अबव एज के लिए भी मिल रहा है, और बाकी लोगों को भी मैं अनाउंस करता हूँ कि जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी वैक्सीनेशन लेना चाहिए, क्योंकि गोवा में आज तक जितने सारे डेथ हुए हैं एक भी आदमी एक भी कोई भी जो फुल्ली वैक्सीनेटेड है उसके लिए कॉम्प्लिकेशंस भी नहीं हुआ और उसकी डेथ भी नहीं हुई। इसीलिए मैं गोवा के सभी लोगों को अनाउंस करता हूँ कि जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी वैक्सीनेशन ले लें। प्राइवेट हॉस्पिटलाच्या बद्दल आज जी अनाउंसमेंट करता की आम्ही जितकी 21 हॉस्पिटलं आजपर्यंत कोविडाची ट्रीटमेंट करता, या 21 हॉस्पिटलांचा सोमारपासून कम्प्लिटली चार्ज हो ॲडमिशनाचा चार्ज गव्हर्नमेंटाकडे उरतलो, मॅनेजमेंट ही त्यांच्याचकडे उरतली, त्यांच्याच लोकांनी ट्रीटमेंट दिवपाची असा। थंयसरले सगळे ॲडमिशन्स हे गव्हर्नमेंट पळयतले, आणि ताज्या उपरांत फक्त म्हणजे 50% बेड ह्यो कंपल्सरी कोविडा खातीर उरतल्यो, आणि 50% बेड त्यांच्यानी आपले बाकीचे पेशंट पळोवपाक जाता, आणि 50% बेड्स जो आम्ही ॲडमिशन करतले ज्यांच्याकडे DDSSY कार्ड हा त्याचा 100% पेमेंट हो सरकार करतले, जेणेकरून गोयातला एकूय मनीस हो कोविड झाल्या उपरांत ज्याका हॉस्पिटलायज जावपाक जाय, आयदर ऑक्सिजनेटेड असतले ICU असतलो किंवा त्याका फर्दर मॅनेजमेंट असतली, ही त्या लेवला वयल्यान मॉनिटर करपाचे काम आमचे जे ऑफिसर्स आम्ही त्या हॉस्पिटलांत डेप्युट करतले, ताज्या उपरांत ते ठरयतले इफ खंयच्या हॉस्पिटलांत जर ICU फेसिलिटीज ना एट मायनर लेवल थंय तो मॅनेज करतले, ताज्या उपरांत वील सेंड टू द अपेक्स हॉस्पिटल। हे फाल्यां ताजी ऑर्डर येतली, आनी सोमारच्यान जे आसा हे कम्प्लिटली सगळ्या हॉस्पिटलांचो चार्ज हो सरकाराकडे उरतलो। आज आमी बरी गजाल आसा की GMC अजून एक टँक जो आमकां डायरेक्टली ऑक्सिजन सप्लाय करपाक जाय आशिल्लो, 20 किलो लिटरचो टँक जो आसा हो GMC मेनिफोल्डाचेर आमी बसयलो, ताज्या उपरांत कंटिन्युअसली ऑक्सिजन जो आसा हो लोकांक मेळपा खातीर खंयसरूच दिक्कत उरची ना। आमी गोयातली सगळी हॉस्पिटल आमी व्हडली आनी धाकटी न्ही 21 हॉस्पिटल एट प्रेजेंट कोवीड मॅनेजमेंट करता। आमच्या लक्षात आयले की आमी जे शेड्यूल रेट दिल्ले
त्या रेटाच्या पेक्षा कितलेशे चढ प्रमाणान एक्झोवेंट ते प्रायजीस कलेक्ट करता. आम्ही एक दीस त्यांना दोन गजाली सांगलेल्यो. आम्ही डीडी थोडे जण सांगून सुद्धा DDSSYची फेसिलिटीज लोकांक दिना आणि इस्पा भायर चार्जीस करता. आपल्याक जाय ताका ॲडमिशन दिता. ताकाच लागून 21 हॉस्पिटलांचे ॲडमिशन रायट्स हे गव्हर्मेंटाकडे उरतले, जेणेकरून 50% कंपल्सरी ॲडमिशन हे आम्ही दितले आणि ताज्या व्यतिरिक्त जे असा ते त्यांच्यानी पळोवपाचे. त्यांचे पेमेंट्स किती करपाचे आहात ते आम्ही गव्हर्मेंटाकडल्यान डायरेक्ट त्यांना पेमेंट करतले. आमच्याकडे आताच्या घडीक ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स मोर दॅन 700 अवेलेबल असा म्हाका दिसता. आणि ताज्या भायर सिलिंडर्स अवेलेबल असा. ताज्या भायर आम्ही पुराय टाकयेचेर शिफ्ट केले. आता उरलेले जसे आत्ताच हेल्थ मिनिस्टरान सांगला, एक ओल्ड मॅनिफोल्ड असा GMC तो, त्या खातीर आम्ही कोविड ट्रीट करिना. ओल्ड पेशंट्स जे ट्रीट करता ताजेरूय बी आमचा प्रयत्न असा. फुडल्या एक थोड्या दिसाच्या भितर, हांव कितले दिस सांगना, जशी आम्ही ही टाकी एके कंपनी कडल्यान रिक्विजीट केली तशी ती आणि एक टँक असा ती रिक्विजीट करपाचो प्रयत्न असा. म्हणल्यार थोड्या दिसा भितर तो सुद्धा मॅनिफोल्ड व आम्ही ऑक्सिजन टँक बसयतले हाजी खात्री बाळगा. हांव एक सांगू सोदता की हांव खरेंच मुख्यमंत्री एकदम निर्णायक असे बोल्ड डिसिजन आयज घेतलेले असा. हांव आमच्या डिपार्टमेंटच्या वतीने आभार व्यक्त करता मुख्यमंत्रीचे, कारण ही गरज आशिल्ली. आणि मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री तेच हिंट करतलो सांगपाक की तुम्हीच तुमच्या मिडियाच्या माध्यमातल्यान काय कारण असे आशिल्ले बी काय एक डेथ झाले खे बील आयले DDSSYचे 3.5 लाख आणि बील चार्ज करूक लागले 7 लाख आणि बॉडी रिलीज करूक ना. म्हणून म्हाका दिसता की मुख्यमंत्री खंय ना खंय हे सगळे विषय लक्षात आयले आणि मुख्यमंत्री ह्या तरेचे एकदम बरे डिसिजन घेतलेले असा. आम्ही सगळ्यांनी ते स्वागत करपाची गरज आहे. तुमका परत म्हाका दिसना जर मुख्यमंत्रीचे नियंत्रणान हे सगळे गोष्टी जर झाले जमनीर न्हिदपाचे पेशंटाचे केन्नाच तुमका चित्र परत दिसपाक गावचे ना. एक्सप्लेन कर कित्याक आणि कसं तो सांग. People in GMC who come, they are all referred cases because they are tertiary centers. Their criticality is high and most of the patients who die is because of COVID pneumonia, where oxygen is an important part of the treatment. So we cannot directly say that this is the reason why they have died. But if you see their CT severity score, they were all more than 20. In our first wave, we must have seen patients with CT severity score of always less than 10. So this is a basic difference that we must understand. What if there were interruptions in the supply of oxygen when these patients were admitted, the critical patients, won't it be affecting? I told you now, in COVID treatment, oxygen is a very important part of the treatment. So there is a scope to say that interruption, but it is how to prove that interruption has caused all the another one or two questions on the bind it up. If you see our timings and kind of mortality bulletin that we published, I will show you that it is not only that is the time, that is why I am saying it is absolutely to say that you this has happened. It is very, it's not this foolproof. What you think, you are trying to correlate. But if you see the timing, the deaths are spread over the full 24 hours. It is not. Now somebody is asking me that day 226 is more deaths. I don't believe all that because we have given you the document also. So how many people died last night between 2 a.m. and 6 a.m.? 2 a.m., 6 a.m. deaths were, I think, 8. Yes. The opposition is saying that 75 people lost their life in 4 days. Is that right or wrong? No. I would like to make a submission here. Opposition generally gives a lot of makes a lot of statements. We are dealing with a pandemic and we are doing all our what we can is to deal with the situation. Like the dean has just mentioned, that is, you cannot correlate a particular death to the particular situation.
There may be issues. We are tackling all the issues under the leadership of the Chief Minister, standing there and getting all these things done, getting these things overnight, because the consumption also of oxygen per patient has increased. As I told you, the Dean just mentioned to you a new protocol. We'll circulate it to the media. With this protocol in Karnataka also, the intake of oxygen of the patients has come down. And opposition can make tall claims, but I only would like to appeal to the opposition, also make positive suggestions to us. If they have any suggestions to us to deal with the situation, the opposition should make proper suggestive situation in this pandemic. This is not a simple situation to deal with. The government is dealing with, and Goa is the only government in the country under the leadership of Dr. Pramod Sawant, where we are giving three medical treatments and all kinds of treatment, all kinds of medication. Yesterday I was sitting with Dean. I was just trying to calculate. There are drugs as expensive as 25,000 rupees. One particular, I think Dean is in a better position. Remdesivir is there. Toxicizumab is there. Several other things are there. And we are doing it all for the people. Right from isolation kit to prophylaxis treatment to all these things. So I would like, madam, to tell the opposition is to please come with solutions rather than just criticizing and picking faults on the government. This government will deal with every situation and every loophole. We will overcome this. I don't want to get into anything. The Dean is a technical. I want to only tell you one thing is that the Dean is a technical expert. From now it is better the technical experts only answer the questions of the media. As a result of which, I would like the Dean to take a question and answer these questions. I'll just give you my scientific result. I am not on anything. See, I also look after Southland District Hospital. Their bed capacity is about 500, 550 sometimes. Even there, we lose patients, about 20 patients, average, or 20, 25 patients. And if you see ITU, ICU there, it is just 18 bedded. Now, if you see ICU, ITU, or the criticality of patients that are admitted in GMC right now, I have 160 critical. They are on ventilators, huh? That's why the consumption is also more. Try and understand that sudden spike, it was like a tsunami. That sudden spike also had brought a lot of surprises to us. And we are trying to make that whole thing meet, you know. We got concentrators within no time. We got cylinders, bedside within no time. And we are the centers where we cannot refuse any case. Even the patient comes in a gasping state. Or if he is coming in the, what is called as, you know, this high respiratory rate, and is gasping. So many patients have come and died before 24 hours, 8 hours, 7 hours. They were shifted in that condition. So they have come. So we cannot have this kind of a, you know, singled out attitude that they were because of this reason. Yes, one has to see the whole story in correlation. And Southport district, I'm telling you, they don't get so critical. The kind of criticality we get, even Southport district refers critical cases to Goa Medical College. One important thing in Goa Medical College, we don't refuse any case. Patient comes with gasping also, we take him, we resuscitate him. There is 20-bedded big CCRR where we try to save him. And if his score is even 24 out of 25, we have seen many patients have gone back also after treatment. It is not that patients have come and only died. I can give full data of how many patients have recovered in spite of all these difficulties. So it is very difficult to make that a statement, this is because of deficiency. One last question. Now, this is COVID. Everybody is on COVID. Now, we have been getting calls from various hospitals about other diseases besides COVID. All concentration is going on COVID. Diabetes, dialysis. So, what about that? Is anybody looking into that aspect of the treatment? See, in GMC, Honorable Minister already made a note that certain non-COVID OPDs have to run. And we fully agree that there are poor patients who cannot go to anywhere except GMC is a big hope. So right now if you ask me, we have about 280 non-COVID cases whom we are treating. Like my orthopedic department, right now we have about one ward is full of 30 bedded orthopedic cases, trauma patients. Neurosurgery is almost 18 beds out of 30. So this facility, this service is also we are giving.
But is the concentration going, especially kidney? So what you suggested, nephrology, oncology, like chemotherapy, is all going on because you cannot change it, postpone somebody's cycle. The government is in full know of this. And second thing, as we speak, Dean has forgotten to mention a particular point. We have more than 140 to 150 patients admitted in GMC with 25 CT score. So remember that these are critical patients. And like what Chief Minister has done today, very few states would have done, taking over all the private hospitals today in the state of Goa. Admission of beds will be directly under his monitoring and the government of Goa's monitoring. And we have to understand is that situation is not easy, situation has to be dealt with, and we will deal with the situation. डीन ने आंसर कर दिया सब कुछ. Should I answer this? Yeah. See, private hospitals already have their oxygen contractual agreements for oxygen supply with private suppliers. Manipal has an LMO tank of similar nature as the one installed in super speciality in GMC. Similarly, other hospitals have their oxygen. Those will continue. Those are already continuing. They are being honored even now. And the same will continue. And kuch private hospitals have faced. Sometimes we have got SOS calls that they need oxygen. We've supplied to them from our supplier also, right? Sir, Goa Sarkar second wave ke liye ready nahi thi preparation मैं आपको एक ही बात बता देता हूँ इसमें, क्योंकि हमने जब जब ने पूरा एसेस करके जो डिसीजन लेना चाहिए था तब तब डिसीजन हमने ले लिया है. यानी जिस तरह से हम मैनेजमेंट करते थे तभी, इसीलिए जो स्टेट कर्फ्यू पहले जिस तरह से लगाना चाहिए था, क्योंकि पूरा स्टेट एकदम हम बंद नहीं कर सकते थे एट बाय असेसिंग एट ऑल एंड वी हैव टेकन द डिसीजन एट प्रॉपर टाइम. और हम उसके लिए तैयार भी थे और इसी की तैयारी अच्छी तरह से, क्योंकि गोवा बहुत छोटा स्टेट है, हम हर एक की ट्रांसपेरेंसी रखते हैं. यहाँ पर एक भी डेथ जो ब्रॉड डेड भी आता है उसकी हम टेस्ट करते हैं. मुझे पता नहीं रेस्ट ऑल, बट यहाँ पे हर एक की टेस्ट होती है. इसीलिए तो हमने हमारा रेट 51% तक भी गया, अभी 35% आया. डेफिनेटली मुझे ये मत मन में क्योंकि वो कम भी हो जाएगा 10 से नीचे ही. इसलिए जो 100% जो टेस्टिंग के लिए आता है, बल्कि मैं ये कहूँगा कि ओनली आता है वो नहीं, उनको ला के भी हम टेस्ट करते हैं. गोवा के हर एक PHC के लेवल पे हमारा टेस्टिंग सेंटर है, वहाँ पे हम टेस्टिंग करते हैं. इसीलिए तो पॉजिटिविटी रेट हमारा ज़्यादा है. और गोवा में कहाँ पे भी डेथ हो गई, स्टेट में पूरी बात कर रहा हूँ मैं, घर पे भी डेथ हो गई तो उसको अस्पताल में लाने के बाद हम टेस्ट करते हैं कोविड की, उसके नॉर्म्स फॉलो करते हैं. इसीलिए यहाँ के आपने जब डेली का रिपोर्ट देखा तो ब्रॉड डेथ में आपको कम से कम 3 या 4 डेथ विच इज़ अ ब्रॉड डेथ मिलेंगे. ओके, बाद में कम से कम आपको 10 से 12 डेथ इट इज़ विदिन अ 24 आवर्स एडमिट किया और डेथ मिलेंगे. इसीलिए मैं बोलता हूँ कि जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं हम, विच इज़ 100% ट्रांसपेरेंसी, यू कैन गो थ्रू द रिपोर्ट ऑफ एवरी PHC लेवल से लेके GMC लेवल तक. इसीलिए हम ट्रांसपेरेंसी लगते हैं, इसीलिए हमारे यहाँ पे थोड़ा सा रिपोर्ट ज़्यादा रहे. थैंक यू.